So, good morning, and in the last lecture we have discussed the basic about types of link. We have discussed fluid link, and we have also discussed the difference between rigid body and resistant body together with some type of kinematic pairs. And we have already discussed the kinematic pair or simply a pair. So to form a pair, it is required that minimum two number of links should be there, and there should be a relative motion between the two links. If there is no relative motion between the links, you cannot say that these links are forming a pair. Okay, so to form a pair, it is the necessary requirement that there should be a relative motion between the links, or link form कर sorry pair form करने के लिए minimum दो link की requirement है. ठीक, और दो link की requirement minimum होती है. इसके अलावा उनके बीच में relative motion necessary condition है. अगर relative motion नहीं होगा तो those link will not be having a pair, kinematic pair. So when two links, there are two definition I have already discussed, I think. So when a kinematic pair or simply a pair is a joint of two links having relative motion between them, and I have already discussed relative motion is what in lecture number one. A second definition is the two link or elements of a machine which are in contact with each other, they will form a pair. So if the relative motion between the link relative motion between the links is completely or successfully constrained or in the definite direction, the motion is in definite direction, then the pair is considered as kinematic pair. Definite motion, constrained motion means you can identify the type of motion that you will, you can surely say that it will either reciprocate or it will either rotate. Okay, so there this is the condition of constrained motion, successfully or completely constrained. So this is in the diagram, you can say this is a single slider crank chain or mechanism having link 1 is this, this is link 2, link 3, link 4. So the link in this, this is a single slider crank chain. In this, link 1 is fixed. The fixed link is called frame or simply fixed link or simply frame. Second link that makes one complete revolution is called crank. So link 2 here that is having complete revolution is called crank. Link 3 that is that oscillates in this direction or in this direction, so this is called coupler because it coupled. And link 4 that slide is called the slider. Okay, so when we are considering link 1 and link 2, these two links are connected by a pin joint. So the pair formed is turning pair. Similarly, 2 and 3, they are also connected with a pin joint. They are also forming a turning pair. Link 3, link 4 also connected at this point. They are also forming a turning pair. But when we are considering link 4 and link 1, the pair formed is not turning. It is this link 4 is sliding with respect to link. So the pair formed is the sliding pair. Okay, so you should know whenever they, whenever two links are in contact, they will form a pair. Remember the things, then there should be a relative motion between the two links. If there is no relative motion, you cannot say that pair is formed. So the necessary condition for to form a pair is, first thing, two links must be connected, and second thing, there should be a relative motion between them. Okay, so I think I know that you have a basic idea about a pair or simply kinematic pair. Oh, now moving to the next topic, that is types of kinematic pair. How many types of kinematic pairs do we have? So we have classified kinematic pairs on the basis of nature of contact between the two links, relative motion between the two links, and type of constraint we are having. Okay, so on the basis of nature of contact, just wait a minute. बोलते बोलते खांसी उठ रही है यार थोड़ी, आई डोंट नो व्हाई, कल मुझे लग रहा है ठंड लग गई है. चलिए, सो ऑन द बेसिस ऑफ नेचर ऑफ कॉन्टैक्ट, दो लिंक के बीच में किस टाइप का कॉन्टैक्ट हो रहा है, वो कॉन्टैक्ट किस नेचर का है. अब मैं अगर आपसे बात करता हूँ, यू आर हैविंग टू हैंड्स, दो हैंड आपके पास है, दोनों हैंड को आपस में मिलाइए,
और बताइए कैसा कॉन्टैक्ट हो रहा है. कैन एनी वन ऑफ यू आंसर? हैंड वन इज वन लिंक, हैंड टू इज सेकेंड लिंक. वेन यू आर टचिंग टू हैंड्स कैन यू इमेजिन, एंड यू आर रबिंग दोस, यू आर रबिंग, कैन यू इमेजिन वट टाइप ऑफ कॉन्टैक्ट इज बिटवीन द टू लिंक्स? एनी वन ऑफ यू कैन आंसर? कैसा कॉन्टैक्ट हो रहा है दोनों के बीच में? क्या उन दोनों का पूरा एरिया पर्टिकुलर पॉइंट पे कांटेक्ट हो रहा है? आई थिंक किसी पर्टिकुलर लाइन या पॉइंट पे हो रहा है. आप बता सकते हैं कैसा कांटेक्ट हो रहा है? ना ना ना, ये दोनों सरफेस भाई, दोनों सरफेस कांटेक्ट में आई है ना. ये एक एरिया हो गया कि नहीं हो गया? ये एरिया और ये एरिया कांटेक्ट में आएगा, तो दैट कांटेक्ट विल बी एरिया और सरफेस कांटेक्ट. तो दो टाइप के कॉन्टैक्ट, नेचर ऑफ कॉन्टैक्ट के बेसिस पे दो टाइप के पेयर बनते हैं. एक होता है आपका लोअर पेयर और एक होता है हायर पेयर. लोअर का मतलब क्या होता है? कम. याद रखने का तरीका बता रहा हूं, भूल मत जाना. लोअर का मतलब क्या होता है? कम. कम से मान सकते हैं नीचे. लेकिन उल्टा होगा, होगा क्या? उल्टा. लोअर का मतलब आपको याद रखना है ज्यादा कॉन्टैक्ट होना. लोअर का मतलब क्या रखना है? कॉन्टैक्ट ज्यादा होगा. अब ये बताइए, एक पॉइंट कॉन्टैक्ट या लाइन कॉन्टैक्ट है और दूसरा पूरा एरिया कॉन्टैक्ट में है. जैसे मैंने आपसे बोला कि ये मार्क, मैंने आपसे बोला सिंपली ये कोई प्लेन होगा और मैंने इस पर कोई पॉइंट मार्क किया, कोई एक लाइन टच की है, तो ये लाइन इस एरिया पे कहीं ना कहीं एक पॉइंट पे टच होगी. या ये मान सकता हूँ मैं, ये मेरा मोबाइल दिख रहा है, कैन यू वॉच, इज इट ओके? दिख रहा है ना मोबाइल? ये पेन की निब, मैंने इस पेन की निब को मोबाइल की सरफेस पे टच किया, तो बताइए ये पॉइंट पे कांटेक्ट हो रहा है या पूरी सरफेस पे कांटेक्ट हो रहा है? ओ सॉरी सर, दोनों के बीच में कांटेक्ट. सरफेस कहाँ हो जाएगी यार? पॉइंट ही तो कांटेक्ट में आ रहा है, सरफेस थोड़ी ना आ रही है. जब मैं अपने हाथ को इससे टच करूंगा तब बोल सकते हो कि हाँ सर, अब सरफेस कॉन्टेक्ट है. ठीक है, तो लोअर का मतलब मैंने बताया, लोअर का मतलब होता कम है, लेकिन जब डेफिनेशन में देखेंगे तो ज्यादा ज्यादा चीज कॉन्टेक्ट में आई है. और ज्यादा क्या आ सकता है? पूरी एरिया या सरफेस कॉन्टेक्ट. तो जब दो लिंक एक पेयर बनाएंगी इस तरीके से कि उन दोनों लिंक के बीच में कैसा कॉन्टेक्ट हो, या तो सरफेस कॉन्टेक्ट में हो या एरिया कॉन्टेक्ट हो, तो ऐसे पेयर को बताएंगे लोअर पेयर. ठीक है, इफ द लिंक्स ऑफ अ पेयर हैविंग सरफेस और एरिया कॉन्टेक्ट बिटवीन देम, देन द पेयर फॉर्म्ड इज कॉल्ड लोअर पेयर. समझ में आ गया? आ गया समझ में? नहीं, दोनों सरफेस के बीच में कैसा, हाँ, पूरा एरिया कॉन्टेक्ट में आएगा या सरफेस कॉन्टेक्ट में आएगी, तो ऐसे पेयर को लोअर पेयर बोलते हैं. या कन्फ्यूज नहीं होना है, लोअर का मतलब होता कम है लेकिन ज्यादा कॉन्टेक्ट होगा. कॉन्टेक्ट ज्यादा होगा, ज्यादा किसमें होता है? सरफेस में. सही है, इसका एग्जाम्पल आपको लिखना है. नट टर्निंग इन अ स्क्रू. नट बोल्ट देखे हैं, जब नट बोल्ट टर्न करते हो तो पूरा एरिया कॉन्टेक्ट में आता है, पूरा एरिया कॉन्टेक्ट में आता है. और एक बात याद रखनी है, लोअर पेयर जनरली वहां बनता है जब दो बॉडी की शेप लगभग एक जैसी हो. ठीक है, दो बॉडी की शेप लगभग एक जैसी होती है, इतना याद रखना है. ठीक है, इसके और एग्जाम्पल है. एक स्लाइडर स्लाइड करेगा टेबल पर, स्लाइडर का किसी लिंक में स्लाइड कर रहा है, तो दैट इज ऑल्सो ए लोअर पेयर. ठीक है, क्योंकि वहां पर कौन सा कॉन्टेक्ट हो रहा है? एरिया कॉन्टेक्ट हो रहा है. ठीक है, अच्छा अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ. डोर आप बंद करते हो? डोर, यस सर. ठीक है, दरवाजे बंद करते हैं. दरवाजे किस पर माउंट होते हैं? हिंज पर. चौखट होती है घरों में, ठीक है, कब्जे होते हैं, उस पर माउंट होता है डोर. आप मुझे बताइए कि वहां पर लोअर पेयर बनेगा कि, अभी चलो हायर पेयर डिस्कस कर लेते हैं, फिर एग्जांपल वन बाय वन डिस्कस करेंगे. ठीक है, पहली चीज माइंड में आ गई कि लोअर पेयर कब बनेगा? जब दो लिंक एक दूसरे से एरिया कॉन्टेक्ट बनाए या सरफेस कॉन्टेक्ट बनाएंगी, तो वो कौन सा पेयर बनेगा? लोअर पेयर. जैसे ये मेरा मोबाइल है, मोबाइल को मैंने ऐसे टच किया और ऐसे करके रब कर रहा हूं, तो दो सरफेस कॉन्टेक्ट में आ रही है, इसकी ये वाली सरफेस, इसकी ये वाली सरफेस, तो लोअर पेयर बनेगा. ठीक है, ठीक है, तो स्लाइडिंग पेयर हो गए, टर्निंग पेयर हो गए, स्क्रू पेयर हो गए, ये सारे लोअर पेयर फॉर्म करते हैं. लोअर पेयर का समझ में आ गया? सिंपली आपको डायग्राम बनाना है, कुछ नहीं करना. आप सिंपली एक लाइन ड्रॉ करेंगे,
पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों ने फर्स्ट ईयर में बहुत सारे फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करे होंगे शायद, शायद फ्रिक्शन के बहुत सारे डायग्राम ड्रॉ किए हैं। एक बॉक्स बनाते थे आप लोग, और नीचे एक सरफेस बनाते थे, और उसमें जो कॉन्टैक्ट होता है वो कौन सा कॉन्टैक्ट होता है, सरफेस कॉन्टैक्ट। उसके बाद एक आपको कुछ नहीं करना, एक ब्लॉक बनाना है, उस ब्लॉक को एक सरफेस पे लगा देना है और उसको मूव करते हुए दिखा देना है। दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ लोअर पेयर, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। लोअर पेयर समझ में आ गया कि नहीं, आई थिंक सबको आ गया। अब बात करते हैं हायर पेयर की। तो लोअर पेयर में क्या था, अगर दो लिंक हैं, दो लिंक आपस में इस तरीके से कनेक्टेड है कि उनके बीच में या तो एरिया कॉन्टैक्ट है या सरफेस कॉन्टैक्ट है, देन दे विल फॉर्म अ लोअर पेयर। हायर पेयर में क्या होता है, इफ टू लिंक्स हैविंग फॉर्मिंग अ पेयर, अगर दो लिंक जो कि एक पेयर बना रही हैं, हैविंग ईदर पॉइंट कॉन्टैक्ट और लाइन कॉन्टैक्ट, दो लिंक जो कि आपस में पेयर बना रही हैं, अगर उनके बीच में या तो पॉइंट कॉन्टैक्ट हो या लाइन कॉन्टैक्ट हो, तो ऐसे पेयर को बोलेंगे हायर पेयर। अब देखो हायर का मतलब होता है ज्यादा, लेकिन क्या माइंड में रखना है कि कम कॉन्टैक्ट में होगा। कॉन्टैक्ट में क्या चीज होगी, कम। नाम हायर है लेकिन जो दोनों बॉडी के बीच में या दो लिंक के बीच में जो कॉन्टैक्ट होगा वो कैसा होगा, कम कॉन्टैक्ट होगा, कम या तो पॉइंट कॉन्टैक्ट होगा या लाइन कॉन्टैक्ट होगा। अब मैंने आपसे बोला कि ये मेरा पेन है और ये सरफेस है कोई, अगर मैं पेन इस सरफेस पे बनाऊंगा जैसे, हाँ बस सिंपली आप मुझे बताइए कि जब आप अपनी नोटबुक पे लिखते हैं, नोटबुक पे लिखते हो तो कॉन्टैक्ट कैसा होता है, पॉइंट पेन की और नोटबुक की बारे में बात कर रहा हूँ, कॉन्टैक्ट कैसा होता है, सरफेस कॉन्टैक्ट होता है, पॉइंट कॉन्टैक्ट होता है, पॉइंट कॉन्टैक्ट। तो कौन सा पेयर बनेगा, देखो रिलेटिव मोशन है कि नहीं उन दोनों के बीच में, हायर पेयर, गुड। तो मैंने आपसे बोला कि अगर पेयर बनाना है तो दो लिंक कॉन्टेक्ट में होनी चाहिए, बिल्कुल आपका कागज है और ऊपर पेन है, दो लिंक हो गए बिल्कुल, उनके बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा है जब राइट करते हो, यू आर राइटिंग, इट मींस रिलेटिव मोशन पॉसिबल है। तो वहां पर कौन सा पेयर बनेगा, हायर पेयर, वाई, बिकॉज दे आर देयर इज ए पॉइंट कॉन्टेक्ट, ठीक है। चलिए अब अगली बात करते हैं। मैंने आपके पास पेन है और मैंने आपसे बोला आपकी जो मेज सॉरी डेस्क जो होती है जिस पर आप बैठते हैं, जिस पर अपना बैग लिखते हैं, कॉपी लिखते हैं, उस पर मैंने बोला कि अपने पेन को चलाओ, पेन आपका एकदम गोल है, दो रुपए वाला जो आता है ढक्कन हटा दिया आपने, क्या बता दिया, अब आप उसको मूव करते हो उस पर, ठीक है। बताइए कैसा कॉन्टेक्ट हो रहा है, लाइन कॉन्टेक्ट, लाइन कॉन्टेक्ट में कौन सा पेयर बनता है, अरे लोअर पेयर, हायर तो सरफेस में बनता है बेटा, सरफेस पूरी कॉन्टेक्ट में आएगी, तो ये कौन सा पेयर बनेगा, हायर पेयर। तो लाइन कॉन्टेक्ट हो या पॉइंट कॉन्टेक्ट हो आपका हायर पेयर बनेगा। तो अगर दो लिंक जो कि पेयर बना रही हैं और उनके बीच में या तो लाइन कॉन्टेक्ट हो या सरफेस सॉरी पॉइंट कॉन्टेक्ट हो, देन दे विल फॉर्म अ हायर पेयर, ठीक है। आप इसका एग्जाम्पल बोल सकते हो, ये सिलेंडर रोलिंग ओवर अ सरफेस, रोल कर रहा है, दैट इज ऑल्सो मेकिंग, रोड रोलर जो होता है आपका, रोड रोलर होता है ना, वो भी आपका किसका एग्जाम्पल है, लो हायर पेयर का, क्योंकि उसकी लाइन कॉन्टेक्ट में आती है, पर्टिकुलर लाइन कॉन्टेक्ट में आती है, ठीक है। सो इफ द लिंक्स ऑफ अ पेयर हैविंग लाइन और पॉइंट कॉन्टेक्ट बिटवीन देम, देन द पेयर फॉर्म्ड इज कॉल्ड हायर पेयर। और याद रखना है कैम एंड फॉलोअर में जो ज्यादातर कॉन्टेक्ट होता है वो आपका हायर पेयर होता है, क्यों, क्योंकि कैम रूप आपकी डोवल शेप की होती है और उसके ऊपर पिन हम ज्यादातर फॉलोअर जो हमारा रहता है वो आपका नाइफ एज फॉलोअर रहता है, तो उन दोनों के बीच में पॉइंट कॉन्टेक्ट होता है, दैट्स व्हाई द वे प्लेयर वाइस वर्सा होता है, जैसे आपने कहा कि जो रोलर है वो जब व्हील रोलिंग होना सरफेस पे तो वो लाइन कॉन्टेक्ट है, पर अगर सरफेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो वो तो पूरे रोलर के सरफेस पे चल रही है, तो फिर वो लोअर पेयर होगा अगर सरफेस के ऐसे। एक एक बार में क्या कॉन्टेक्ट में आ रहा है, एक बार इमेजिन करिए क्या कॉन्टेक्ट में आ रहा है,
एक बार में विजन करिए क्या कॉन्टेक्ट, बार बार मोशन छोड़ो, मोशन तो होगा ही, एक बार में जब दोनों के बीच में कॉन्टेक्ट हो रहा है तो कैसा कॉन्टेक्ट हो रहा है, लाइन एक बार कॉन्टेक्ट में आ रही, पूरा एरिया कॉन्टेक्ट में आ रहा है, बस बस खत्म कहानी। जब आप जमीन पे चलते हो तो अपना पूरा पैर जमीन पे रखते हैं कि नहीं, सरफेस कॉन्टेक्ट, कौन सा कॉन्टेक्ट हो रहा है, सरफेस कॉन्टेक्ट या लाइन कॉन्टेक्ट, ब्रेक डांस करते हैं, ब्रेक डांस करते हैं अपने सूज को पीछे की ओर खिसकाते हैं, स्लिप कराते हैं, तो वो कौन सा कॉन्टेक्ट होता है, लाइन कॉन्टेक्ट रखे या सरफेस कॉन्टेक्ट, सर ये लोअर, लोअर सरफेस कॉन्टेक्ट, तो वहां पे कौन सा पेयर बनेगा, लोअर पेयर, ठीक है। बस आपको माइंड में ये रखना है कि कॉन्टेक्ट में पूरा एरिया आ रहा है या सरफेस, एक बार की बात करेंगे, एक बार मेजर किया तो देखो ये रोलर कोई रोल करेगा अगर किसी सरफेस को, तो दीज आर फॉर्मिंग ए सिलेंडर रोलिंग ऑन अ सरफेस, इट इज आल्सो फॉर्मिंग ए हायर पेयर, ठीक है, चलिए ठीक है। द मोशन बिटवीन द टू एलिमेंट इज पार्टली टर्निंग और पार्टली स्लाइडिंग, ये सब भी हो सकता है। चलिए द कॉन्टेक्ट सरफेस ऑफ टू लिंक आर डिसिमिलर, तो जब दो कॉन्टेक्ट सर्फेसेस एक दूसरे के डिसिमिलर होती है, सिमिलर नहीं होती, तो ऐसे में ज्यादातर चांसेस होते हैं आपका हायर पेयर बनता है, ठीक है। एक रोलर गोल होता है, सरफेस एकदम फ्लैट होती है, तो वो एक तरीके से कौन सा पेयर बनाएंगे, लोअर लोअर पेयर, ठीक है। आप बताइए बॉल एंड शॉकेट ज्वाइंट, कौन सा ज्वाइंट, बॉल एंड शॉकेट ज्वाइंट, तो वो कौन सा पेयर बनाएंगे, वहां पर लोअर पेयर होगा कि हायर पेयर होगा। जॉयस्टिक का नाम सुना है, जॉयस्टिक सर पॉइंट कॉन्टेक्ट होता है, पॉइंट कॉन्टेक्ट होता है, तो बताइए उसमें एक बार में ही पॉइंट कॉन्टेक्ट होता है या पूरी सर्विस कॉन्टेक्ट में होती है। सर हमारा नीज भी वैसे ही होता है, घुटना हायर पेयर बनेगा, ठीक है। जहां पे पॉइंट था, पॉइंट कॉन्टेक्ट होगा वहां पर आपका हायर पेयर बनेगा या लाइन कॉन्टेक्ट हो, ठीक है, समझ में आ गया भाई। चलिए कुछ एग्जाम्पल आपको, देखो इसके साथ साथ एक दो डायग्राम भी बना दोगे ना सिंपली, जिससे कि एग्जाम्पल देख के आप उसके डायग्राम भी बना सकते हो, तो yes, sir. और yes, अच्छे नंबर मिलने के चांसेस है, ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं आप। चलिए मैं कुछ एग्जाम्पल पूछूं आप लोगों से, चलिए ठीक है। yes, sir. आप yes, मुझे बताइए, हाँ मेरे पास कुछ बॉल कंचे तो खेले होंगे, हाँ कंचे को हमने जमीन पे फ्लो करा दिया, तो बताइए कौन सा कॉन्टेक्ट हो रहा है, सर कौन सा पेयर बनेगा, अच्छा क्या हुआ, गायब हो गए सब लोग, कंचे जब हम सभी जमीन पे फैलाएंगे तो एक बार में पॉइंट भी तो कांटेक्ट में आएगा कि पूरी सरफेस कांटेक्ट में आती है कंचे की, मैंने आपसे बताया था जब डिसिमिलर सरफेस होती है तो लोअर कांटेक्ट बनता है, हायर पेयर बनता है, यहाँ लिखा ना डिसिमिलर, कंचा कैसा है, डिसिमिलर है, एक स्फीयर है और सरफेस कैसी है, एकदम फ्लैट है क्या, दोनों सरफेस एक दूसरे के सिमिलर है क्या, नहीं है, ज्यादातर जहां डिसिमिलरिटी होती है वहां पर कौन सा पेयर बनता है, हायर पेयर, ठीक है, ओके चलिए चलिए। अब आप मुझे एक और बताइए, हाँ घरों में दरवाजे होते हैं और कुंडियां भी होती हैं, दरवाजों में कुंडी होती है, तो चेतन भाई बताएंगे जब हम दरवाजा लॉक करते हैं, कुंडी को स्लाइड करते हैं, तो कौन सा पेयर बनता है, लोअर पेयर या हायर पेयर, लोअर पेयर बनता है, हाँ क्यों, क्योंकि दोनों स्लाइड करेंगी और पूरी एक सरफेस कॉन्टेक्ट में आती है ना, दैट्स वाई वहां पे लोअर पेयर होता है। और दूसरी बात मैंने आपको बताई थी, वो भी गोल जो कुंडी रहती है वो भी गोल और जिसमें वो स्लाइड करती है वो भी गोल, सिमिलर सरफेस, तो एक तरीके से लोअर पेयर बनेगा, ठीक है। चलिए अब आगे मूव कर सकते हैं, तो डिपेंडिंग अपॉन द कॉन्टेक्ट, कॉन्टेक्ट के बेसिस पे हम लोग क्लासिफाई कर चुके हैं कि कितने टाइप के पेयर होते हैं, लोअर पेयर और हायर पेयर। अब रिलेटिव मोशन के बेसिस पे देख लेते हैं कि दोनों पेयर के बीच में कैसा रिलेटिव मोशन है, सो वी आर क्लासिफाइंग अकॉर्डिंग टू द नेचर ऑफ मैकेनिकल कंस्ट्रेंट और क्लोजर। दूसरा है कि मैकेनिकल कंस्ट्रेंट या मैकेनिकल क्लोजर के बेसिस पे हम
आइडेंटिफाई कर सकते हैं कंस्टेंट के बेसिस पे. दो टाइप के पेयर होते हैं, एक होता है क्लोज्ड पेयर या और दूसरा होता है ओपन पेयर. ठीक है, क्लोज्ड पेयर को सेल्फ क्लोज्ड बोलते हैं, पहले से ही बंद बनता है. और दूसरा होता है ओपन पेयर, ओपन को हम फोर्सली क्लोज्ड बोलते हैं क्योंकि उसको ओपन है तो उसको फोर्स लगा करके क्लोज करना पड़ता है, या ओपन पेयर या अनक्लोज्ड पेयर भी बोलते हैं. ठीक है, चलिए देख लेते हैं. देखो सेल्फ क्लोज्ड पेयर क्या होता है. व्हेन टू लिंक्स फॉर्मिंग अ पेयर आर इन कॉन्टैक्ट बिकॉज ऑफ सम मैकेनिकल फोर्स. अगर दो लिंक आपस में कॉन्टैक्ट में है और वो किसी मैकेनिकल फोर्स की वजह से दे आर इन कॉन्टैक्ट मैकेनिकली, देन दे विल फॉर्म ए क्लोज्ड पेयर. दे विल फॉर्म अ क्लोज्ड पेयर. वो मैकेनिकली ऐसी बनाई गई है, मैकेनिकली उनके बीच में जो कॉन्टैक्ट है वो ऐसा बनाया गया है कि आपको कुछ और फोर्स लगाने की जरूरत नहीं है उनके बीच में कॉन्टैक्ट बनाए रखने के लिए. आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना है, वो पहले से ही क्लोज्ड है, पहले से एक दूसरे के साथ कॉन्टैक्ट में रहेंगे और वो तब तक पेयर बना रहेगा जब तक कि एक दोनों में से एक टूट नहीं जाता है. ठीक है, सो व्हेन टू लिंक्स फॉर्मिंग अ पेयर आर इन कॉन्टैक्ट मैकेनिकली देन द पेयर इज कॉल्ड क्लोज्ड पेयर. ठीक है, दो लिंक आपस में कैसी है, कॉन्टैक्ट में है, लेकिन किस वजह से मैकेनिकली कॉन्टैक्ट में है, मैकेनिकली कुछ फोर्स की वजह से वो कॉन्टैक्ट में रहेंगी, दैट इज कॉल्ड क्लोज्ड पेयर. एंड द कॉन्टैक्ट बिटवीन देम विल बी ब्रेक्ड ओनली व्हेन एनी ऑफ द मेंबर इज डैमेज्ड और एनी ऑफ द मेंबर फेल्स. जैसे अगर मैं आपको बात करूं नट बोल्ट का, ठीक है, नट बोल्ट आपने केवल एक बार कस दिया, ठीक है, क्या आपने कोई फोर्स लगा के उनको रोके रखा है, क्या आप उसको प्रेस कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो. लेकिन उनका अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से है कि मैकेनिकली वो हेल्ड है, सेपरेट हो ही नहीं सकते हैं. अब अगर उनके बीच में कॉन्टैक्ट तोड़ना है तो या तो आप नट को तोड़ेंगे या बोल्ट को तोड़ेंगे. जैसे ही नट तोड़ा तो कॉन्टैक्ट ब्रेक हो गया. ठीक है, तो आपको सिंपली एग्जांपल देना है स्क्रू पेयर का, नट बोल्ट बना देंगे वही आपका एग्जांपल हो जाएगा. तो क्लोज पेयर या सेल्फ क्लोज पेयर ऐसा पेयर होता है, दो लिंक दो वेन टू द एलिमेंट्स ऑफ अ पेयर आर इन कॉन्टैक्ट मैकेनिकली देन दिस पेयर फॉर्म्ड इज कॉल्ड क्लोज पेयर. इसका एग्जांपल हो जाएगा स्क्रू पेयर. ठीक है, नट बोल्ट बना देंगे वो आपका एग्जांपल हो जाएगा. अगला पॉइंट इसमें लिख सकते हो, द कॉन्टैक्ट बिटवीन द लिंक्स विल बी ब्रेक्ड ओनली इफ एनी ऑफ द मेंबर इज फेल्ड. ठीक है, इतना लिखना है, बस खत्म कहानी. और या अभी एक डायग्राम दिखाएंगे, उनके बीच में एक कैम एंड फॉलोअर पेयर भी है, वो भी एक टाइप का है, दो पेयर है. अनक्लोज्ड और ओपन पेयर क्या होता है, इफ टू लिंक्स फॉर्मिंग अ पेयर आर इन कॉन्टैक्ट बाय द फोर्स ऑफ ग्रेविटी और बाय सम स्प्रिंग एक्शन देन द पेयर फॉर्म इज कॉल्ड ओपन पेयर. दो लिंक जो कि पेयर बना रही हैं, अगर उनके बीच में कॉन्टैक्ट या तो ग्रेविटी फोर्स की वजह से हो रहा है या किसी स्प्रिंग फोर्स की वजह से हो रहा है तो ऐसे पेयर को हम बोलते हैं ओपन पेयर. अपना हाथ लो, ऊपर से चाकू बस इस तरीके से रखना है, आपको बस पकड़ना है चाकू को, तो आपका जो चाकू जो होता है, नाइफ जो होगा, वो ऑटोमेटिकली आपके हैंड के कॉन्टैक्ट में आ जाएगा. तो वो ग्रेविटी फोर्स की वजह से कॉन्टैक्ट में आ रहा है. ठीक है, दैट इज दैट फॉर्मिंग ए ओपन पेयर. ठीक है, आपका माउस आपकी सरफेस पे कॉन्टैक्ट में है, आप उसको माउस को रब करेंगे तो वो कॉन्टैक्ट में किस वजह से है, ग्रेविटी फोर्स की वजह से. या मान लिया कोई ऑब्जेक्ट कॉन्टैक्ट में नहीं आ रहा है तो आपने ऊपर से स्प्रिंग लगा दी, उस स्प्रिंग की वजह से कॉन्टैक्ट में आ रहा है, दैट इज ऑल्सो कॉल्ड फोर्सली क्लोज्ड और ओपन पेयर. ठीक है, जैसे ये फॉलोअर है, या तो ग्रेविटी फोर्स की वजह से इसके कॉन्टैक्ट में आएगा, तो इसमें डिसिमिलर फेसेस होती है. ठीक है, कैम एंड फॉलोअर आर कैप्ट इन कॉन्टैक्ट बाई द फोर्सेज एग्जर्टेड बाई स्प्रिंग और बाई ग्रेविटी, तो दोनों में से किसी भी वजह से वो कॉन्टैक्ट में आ सकते हैं. ओपन पेयर में आपको याद रखना है कि दो लिंक आपस में कॉन्टैक्ट रहेंगी किस वजह से, या तो स्प्रिंग फोर्स की वजह से या ग्रेविटी फोर्स की वजह से. और क्लोज पेयर में क्या होंगी, दो लिंक आपस में कॉन्टैक्ट हैं, आर इन कॉन्टैक्ट बिकॉज ऑफ आर इन कॉन्टैक्ट मैकेनिकली. अगर वो मैकेनिकली कॉन्टैक्ट में है, क्यों मैकेनिकली, क्यों, क्योंकि पहले से उनकी शेप को इस तरीके से डिजाइन किया गया है. तो ऐसे पेयर को हम बोलते हैं क्लोज पेयर. और जब वो किसी स्प्रिंग फोर्स या ग्रेविटी फोर्स की वजह से कॉन्टैक्ट में है तो ऐसे पेयर को बोलते हैं हम अनक्लोज्ड या ओपन पेयर या फोर्स क्लोज पेयर. तो ये फिगर नंबर 1 आपको दिख रहा है,
ये अंदर कैम बनी हुई है और ये फॉलोअर है, तो ये इनके बीच में कॉन्टैक्ट तब तक रहेगा जब तक या तो कैम ब्रेक नहीं होती या फॉलोअर ब्रेक नहीं होता। तो ये परमानेंटली मैकेनिकली कॉन्टैक्ट में है। नट बोल्ट भी बना सकते हैं, वो भी इसका एक एग्जांपल होगा। ये आपका है ओपन क्लोज्ड ओपन पेयर का, जिसमें ये कैम है आपकी और ये फॉलोअर लगा हुआ है। ये ग्रेविटी फोर्स की वजह से इसके साथ कॉन्टैक्ट में है। अगर स्प्रिंग लगाना चाहेंगे तो स्प्रिंग फोर्स की वजह से कॉन्टैक्ट में हो जाएगा। देन दिस इज कॉल्ड, दिस इज फॉर्मिंग क्लोज्ड ओपन पेयर और दिस कैम इज फॉर्मिंग क्लोज्ड पेयर। ठीक है, अब ऑन द बेसिस ऑफ रिलेटिव मोशन, रिलेटिव मोशन के बेसिस पे क्लासीफाई करेंगे तो कितने टाइप के पेयर होते हैं। पहला स्लाइडिंग पेयर, ठीक है। तो स्लाइडिंग पेयर क्या होता है, ऑन द बेसिस ऑफ रिलेटिव मोशन या नेचर ऑफ रिलेटिव मोशन, दो लिंक के बीच में किस टाइप का रिलेटिव मोशन हो रहा है उसके बेसिस पे हमने क्लासीफाई किया है। तो पहला होता है स्लाइडिंग पेयर। स्लाइडिंग पेयर क्या होगा, इफ टू लिंक्स फॉर्मिंग अ पेयर हैविंग स्लाइडिंग मोशन बिटवीन देम देन द पेयर फॉर्म्ड इज कॉल्ड स्लाइडिंग पेयर। अगर दो लिंक जो कि पेयर बना रही हैं, अगर उनके बीच में जो रिलेटिव मोशन है वो स्लाइडिंग टाइप का है, स्लाइडिंग मोशन है उन दोनों के बीच में, तो वो स्लाइडिंग पेयर बनाएंगे। ठीक है, दिस इज अ सिंपली गिवन देयर, इफ टू लिंक्स ऑफ अ पेयर हैविंग स्लाइडिंग मोशन रिलेटिव टू ईच अदर देन दे विल फॉर्म अ स्लाइडिंग पेयर। एग्जाम्पल, रेक्टेंगुलर रॉड इन अ रेक्टेंगुलर होल, ये देख रहे हो, ये एक बॉक्स बना है, इसके अंदर रेक्टेंगुलर होल बना है, एक रेक्टेंगुलर बार है, ये रेक्टेंगुलर होल रेक्टेंगुलर बार को इसके अंदर स्लाइड करेंगे तो ये कैसा पेयर बना रहे हैं, स्लाइडिंग पेयर बना रहे हैं। ठीक है, या एग्जांपल देख सकते हो, एक सरफेस पे आप स्लाइडर चला रहे हो, दैट इज ऑल्सो ए स्लाइडिंग पेयर। ठीक है, दूसरा, जब इसकी एक और डेफिनेशन लिखी है, व्हेन द टू एलिमेंट्स ऑफ अ पेयर आर कनेक्टेड इन सच अ वे दैट वन कैन ओनली स्लाइड रिलेटिव टू द अदर देयर अदर कॉल्ड स्लाइडिंग पेयर। एक पेयर एक दूसरे के रेस्पेक्ट में केवल स्लाइडिंग मोशन रख सकता है तो वो स्लाइडिंग पेयर बनाएंगे, इसके अलावा और कोई मोशन नहीं होना चाहिए। इसमें क्या है, ये शाफ्ट है, ये भी शाफ्ट, ये शाफ्ट है एक और ये आपका जर्नल है। आपने कॉलर लगा दिए साइड में, शाफ्ट विद कॉलर, शाफ्ट विद कॉलर। तो जब आपने कॉलर लगा दिया तो ये वाली शाफ्ट इस होल से बाहर नहीं निकल सकती, इस जर्नल से बाहर नहीं निकल सकती, तो ये टर्निंग पेयर का एग्जांपल भी है। ठीक है, क्योंकि इसमें टर्निंग मोशन हो रहा है तो ये टर्निंग पेयर का एग्जांपल, टर्न करना मतलब घूमना, ये स्लाइडिंग पेयर का एग्जांपल है। तो अगर दो लिंक जो कि पेयर बना रही है उनके बीच में अगर केवल स्लाइडिंग मोशन है तो वो स्लाइडिंग पेयर बनाएंगे। अगला देखते हैं, अगला क्या एग्जांपल है स्लाइडिंग के बाद, टर्निंग पेयर, हैंग हो रहा है, जस्ट वेट। हाँ, टर्निंग पेयर क्या होगा, अगर दो लिंक जो कि पेयर फॉर्म कर रही है उनके बीच में टर्निंग मोशन, देर हैविंग रिवॉल्विंग मोशन और टर्निंग मोशन बिटवीन देम, देन दे विल फॉर्म अ टर्निंग पेयर। ठीक है, इसको रिवॉल्विंग पेयर बोलते हैं, इसको रिवॉल्यूट पेयर भी बोलते हैं। कौन सा, रिवॉल्यूट। कभी कभी एक बार एग्जाम्पल में गेट में भी पूछा गया था, रिवॉल्यूट पेयर भी पूछा गया था, रिवॉल्यूट ज्वाइंट पूछा गया था, तो आपको याद रखना टर्निंग पेयर को ही बोलते हैं। So when one link of a pair has turning or revolving motion relative to each other, then they will form a revolving pair or turning pair. ठीक है, example, एक shaft with collar turning in a journal. ठीक है, एक shaft journal में जिसके दोनों तरफ collar लगी हुई है वो turn कर रही है, that is an example. ठीक है, इसके अलावा लेथ स्पिंडल जो होता है दैट इज ऑल्सो फॉर्मिंग ए टर्निंग पेयर, साइकिल व्हील टर्निंग ओवर देयर एक्सल, जहां पे साइकिल मोटर साइकिल होगी आपके पास, बाइसिकल जब आप पैडल लगाते हो तो पैडल जिस शाफ्ट में अटैच होता है वो भी टर्निंग पेयर फॉर्म करती है। ठीक है, तो दिस इज टर्निंग पेयर। तो टर्निंग पेयर आप यहां देख सकते हो, ये आपका जर्नल है, जर्नल वो होल है जिसके अंदर इस शाफ्ट को लगाया गया है और शाफ्ट के एंड में दो क्या लगा दिए गए, कॉलर लगा दिए गए। कॉलर का डिटेल में आप लोग पढ़ोगे, हालांकि जब मैं क्वेश्चन सॉल्व करा रहा था टोम के एमसीक्यूज तो उसमें भी कॉलर कई बार आया था, कॉलर फ्रिक्शन। ठीक है, क्लच व्लच का भी एग्जांपल आया था तो वो भी देखते हैं। ये आपका हो गया टर्निंग पेयर। टर्निंग पेयर में कुछ नहीं, दो लिंक आपस में कनेक्टेड है इस तरीके से और उनके बीच में अगर टर्निंग मोशन है तो वो टर्निंग पेयर बनाएंगे। रोलिंग पेयर, तो जब रोल करेगा, व्हेन
the link of a pair having rolling motion between them or relative to each other, then they will form a rolling pair. ठीक है. सो अभी हम लोगों ने बताया ना, एक सिलेंडर रोल कर रहा है एक सरफेस पे, दैट इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ रोलिंग पेयर, और लोअर पेयर भी एक एग्जाम्पल. ठीक है. सो रोलिंग व्हील ऑन अ फ्लैट सरफेस, बॉल एंड रोलर बियरिंग, बॉल एंड रोलर बियरिंग ये भी इसका एक एग्जाम्पल हो सकता है. ठीक है, बॉल एंड रोलर बियरिंग ये इसका एग्जाम्पल है. सो रोलिंग पेयर हो जाएगा आपका, जब कोई एक सिलेंडर एक सर्फेस पर रोल कर रहा है, सिंपली बना दोगे डायग्राम तो वो भी इसका एक आंसर हो जाएगा. तो अगर दो लिंक जो कि एक पेयर फॉर्म कर रही है उनके बीच में अगर रोलिंग मोशन होगा, देन दे विल फॉर्म अ रोलिंग पेयर. स्क्रू और हेलिकल पेयर, तो स्क्रू और हेलिकल पेयर क्या होता है, अगर दो एलिमेंट जो कि पेयर फॉर्म कर रहे हैं, दे आर हैविंग टर्निंग मोशन एज वेल एज स्लाइडिंग मोशन बिटवीन दैम, देन दे विल फॉर्म अ स्क्रू पेयर. स्क्रू पेयर और हेलिकल पेयर में क्या होगा, दो लिंक के बीच में टर्निंग मोशन भी होता है और स्लाइडिंग मोशन भी हो रहा है, तो ऐसे पेयर को हेलिकल पेयर बोलेंगे. ये नट मान सकते हो, ये स्क्रू है, इस स्क्रू को टर्न करेंगे तो ये टर्निंग पेयर भी बना रहा है, टर्न करेगा तो टर्निंग मोशन हो रहा है, और ये इसके अंदर जाते हुए स्लाइड भी करते हुए जा रहा है, दैट्स वाई ये टर्न होगा. तो इसके बीच में कॉन्टेक्ट स्लाइडिंग भी होगा, तो स्लाइडिंग मोशन भी हो रहा है और टर्निंग मोशन भी हो रहा है. तो अगर ऐसे पेयर, कोई पेयर जिसमें टर्निंग मोशन भी पॉसिबल है, स्लाइडिंग मोशन भी पॉसिबल है, देन दिस टाइप ऑफ पेयर विल बी हेलिकल पेयर और स्क्रू पेयर. ठीक है. सो इफ द एलिमेंट फॉर्मिंग अ पेयर हैविंग टर्निंग एज वेल एज स्लाइडिंग मोशन बिटवीन देम, देन दे विल फॉर्म अ स्क्रू पेयर. ठीक है. इसकी एग्जाम्पल नट एंड बोल्ट हो जाएगा, आप इस तरीके से बना सकते हैं. थ्रेड कट करने होते हैं, एक में थ्रेड इंटरनल, एक में एक्सटर्नल थ्रेड बनाते हैं. चलिए अगला एग्जाम्पल देख लेते हैं. स्फेरिकल पेयर, तो स्फेरिकल पेयर का मतलब क्या होता है, वैन जिसमें एक लिंक कम से कम स्फेयर होनी चाहिए. वैन वन लिंक इन द फॉर्म ऑफ अ स्फेयर टर्न्स इनसाइड अ फिक्स्ड लिंक, देन दे विल फॉर्म अ स्फेरिकल पेयर. एक लिंक जो कि एक स्फेयर की फॉर्म में है, अगर वो टर्न कर रही है इनसाइड अ होल और इनसाइड अ फिक्स्ड लिंक, देन दे विल फॉर्म अ स्फेरिकल पेयर. ठीक है. तो सिंपली जॉयस्टिक का आपको एग्जाम्पल बता देना है, या बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट का एक एग्जाम्पल बता देना, जॉयस्टिक या बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट. ठीक है. अटैचमेंट ऑफ अ कार और बाइक मिरर, कार और बाइक मिरर देखा है, बाइक में जो मिरर लगा होता है जो हम टर्न करते हैं उसको आप खोल के देखना, कभी उसमें बीच में एक बॉल लगी होती है, हाँ स्क्रू, क्योंकि देखो टर्न भी कर रहा है और बाहर की ओर भी आ रहा है स्लाइड करते करते. ठीक है, उसका एग्जांपल. तो इसमें क्या होता है, स्फेरिकल पेयर में एक स्फेयर लिंक होती है और जो किसी फिक्स्ड लिंक के अंदर क्या करती है, टर्न करती है, देन दे विल फॉर्म अ स्क्रू पेयर, सॉरी स्फेरिकल पेयर. बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, जॉयस्टिक इसका एग्जांपल है. ठीक है. चलिए, तो पेयर जो है आपके यहीं तक है, इतने